दोस्तों अगर आप लेना चाहते हैं ऐसे हाइड्रोलिक के सिलेंडर, आपको रेलवे में चाहिए हाइड्रोलिक के सिलेंडर या फिर हाइड्रोलिक प्रेस आप की लगी हुई है, तो यहां से आप हाइड्रोलिक सिलेंडर ले सकते हैं। हाइड्रोलिक मशीन बनाते हैं। जेसीबी में अगर सिलेंडर की जरूरत है, रिपेयर करवाना चाहते हैं दोस्तों, तो इस तरह के सिलेंडर यहां से आप बनवा सकते हैं। एनी टाइम आप इनको ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ बहुत ही बेहतरीन काम होता है। बहुत बड़ी वर्कशॉप है यहाँ पे। आपकी पावर प्रेस चल रही है, कुछ भी चल रहा है आपका, हाइड्रोलिक से संबंधित हर तरह के सिलेंडर यहाँ पे रेडीमेड तो नहीं मिलते हैं कि ऑर्डर पे बनाए जाते हैं। आपको चाहिए ट्रैक्टर ट्रॉली के अंदर अगर हाइड्रोलिक सिस्टम लगवाना है या सिलेंडर लगाना है, तो इस तरह से यहाँ से सिलेंडर तैयार करा सकते हैं। छोटा हो सिलेंडर, साइज में बड़ा हो, हर साइज के सिलेंडर यहाँ पे तैयार होते हैं।